हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक यूट्यूब चैनल। आप सब देखुन भल संबलपुर यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स सेरो ब्लॉग सबको स्वागत। आज हूँ 3 तारीख आज सोनपुर के आज फास्ट टाइम सोनपुर बलांगीर के ट्रेन चलवा सोनपुर। तो सेटा सब वीडियो आप सेयार कर तो कंटिन्यू करो ब्लॉग। तो फ्रेंड्स सोनपुर के मैं 8 बजे पलि जाती न एक रेलवे स्टेशन गला बेले आम 2:30 होगा पहला बैंक काम साइनी रेलवे स्टेशन जाती आउ यहाँ जाऊँ रेलवे स्टेशन सोनपुर। तो आम रेलवे स्टेशन में पहुँची थी 2 बजे आउ मोर साई थी अभिदा सुचिदी आउ मामू। तो आम जो पहुँचनु देखनु कि बहुत भीड़ थी। तो केते भीड़ थी फास्ट देखो। तो इटा तो आप बाहर साइड देखिले, चलो भीतर साइड के जमा भीतर साइड के अच्छे देखुन आ कंटिन्यू करन ब्लॉग। तो आम जो भीतर के गनु से देखनु जे भीतर गले बहुत भीड़ आउ से दिन फास्ट टाइम सोनपुर रेलवे स्टेशन जाती। तो स्टेशन भी भलसे देखी नहीं भीड़ रही। तो फ्रेंड्स देखुन यहाँ हूँ से नुआ ट्रेन जेनटा कि आज चलवा से साइड बहुत भीड़ थी। तो अविदार मुझे साइड के पलि आसनु और ट्रेन इमुड़ से मुड़ तो पूरा गनु। तो चलो आपन भी देखुन और एंजॉय करूँ ब्लॉग। तो फ्रेंड्स देखुन यहाँ टाइम है 2:30 आउ आम तो आई 2 बजे आधा घंटा केन्द्री मैंने आम ट्रेन स्टार्ट होगा। ये नवीन पट्टनायक और नरेंद्र मोदी आई आम संबलपुर के आउ सेनु से मैंने लाइव रे तार उद्घाटन करते। तो चलो आपन भी देखुन के देखा से दिन आज। तो कंटिन्यू करूँ ब्लॉग। फाइनाली सोनपुर ट्रेन चलला। फास्ट तो जेन मैंने सोनपुर डिस्ट्रिक्ट से मैंने कमेंट बताऊँ आउ एक्चुअली कामटा बहुत दिन चलता आउ आम जो डिप्लोमार 3rd ईयर थी घाघा बुली आस मोर स्टेशन आए। तो काम देखिए भावुन कि नहीं यार बहुत लेट लगवा तार बोली एक इथर होगला। जिते ट्रेन जी सारा से प्रोग्राम मान होता आउ केते जन को तार मैंने सम्मानित भी करते जिनकर बहुत सहयोग रही है यार। आउ आम तो लेट आसनु इधर आगुरी भी बहुत कल्चरल प्रोग्राम होता बहुत स्कूल स्टूडेंट मैंने भी लाइले आउ डांस पतर करते आउटा बहुत जल्दी पूरा स्टार्ट हो जाता से आम तो 2 बजे आईचु। तो हेन्ता किसी नहीं देखी आसला खाली जस्ट ट्रेन चलवाटा देखी दिन। तो देखो से केतेटा क्लिप आप सेयार कर। और मुझे भी तो फर्स्ट टाइम इतने स्टेशन के मुझे सब आड़े सोनपुर स्टेशन आए केंद्र में। तापर देखुन यहाँ आम खाबार व्यवस्था होता सब इन्हें खाई खाबार कथा खाइले से।
तो काली थिला हमर 3 तारीख और आज हूँ 4 तारीख और आज सकाल मुई अविदा और ताकर फ्रेंड रे आमे आइथिनु बुली स्टेशन के एक जरो मुई कहितनी कहला कि सेने बहुत भीड़ थिले तो आम स्टेशन केमरे नहीं परदे भल से तो आज आइथिनु तो देखुन सकाल एला पर स्टेशन के नाम मेला थिले सब आड़ा स्टेशन रे केमरेनु और जेना काम तार माने आधा अच्छे कंप्लीट नहीं हवाता से साइड आरे बुली जइतनु तो चलन से साइड के बिल सेने कंदा गेला जे सेरे आपन शेयर करछन कंटिन्यू करन ब्लॉग। तो देखुन यहाँ हूँ से जगह जेन जगह कि काम कम्प्लीट नहीं हबार ताल यहाँ बहुत जल्दी काम कम्प्लीट हो जावा और आमर काम हूँ आम चिंचान डोगरी से साइड रे हूँ सोनपुर अविदा घर तो ये जगह बहुत पास पड़े से बहुत जल्दी भी तार चलते पलि आसन जाके तो यहाँ थी आम सोनपुर रेलवे स्टेशन आपने देखली केन्दा लगला कमेंट बताबी और ट्रेन चलला से केन्दा लगला आपको बताबी कमेंट। तो फ्रेंड्स यार वीडियो तो ये वीडियो भल लगा वीडियो के लाइक शेयर सब्सक्राइब करबी पाखे बेल आइकन को दबाबे मुझे वीडियो अपलोड करबी आपन को नोटिफिकेशन आइबा और वीडियो के लास्ट देखिए थैंक यू थैंक्स फॉर वाचिंग।